अभी मैं जल्दी में वीडियो बना रहा हूँ तो सॉरी गाइस, आप समझ जाओगे क्यों सॉरी बोल रहा हूँ। ये देखे माँ अपने बच्चे को सिखा रही कि उड़ना कैसे, मगर बच्चे को तो पर ही नहीं है वो कैसे उड़े। उसे खाने के पीछे लगा रही है, अपने पीछे, जो उसे खाना देने के बहाने उड़ाने की कोशिश कर रही है। ओ माय गॉड, ये देखना अभी बच्चा उड़ने की कोशिश कर रहा है। मुँह से छोटे छोटे जंप, और वो बच्चा तो सीख गया है, उसके पार भी नहीं, पता नहीं कैसे माँ ने उसे सिखा लिया है। मुझे लगता नहीं आप ये वीडियो पूरी देखेंगे, प्लीज़ आप ये वीडियो पूरी देखना प्लीज़ यार, नहीं हो फ्रेंड। ये भी उसका बच्चा है, इसका बच्चा है वो। माँ का प्यार देखो। ओ भाई, दूसरे के पीछे पड़ गया। अम्मा उसे छुपा कर फिर खाना खिला रही है। आप बाहर ले आइए। ओ माय गॉड, दूसरे के पीछे, नर के पीछे पड़ जाता है। उसकी माँ जैसा है ना नर, इसलिए। ओ भाई साहब, ये है उसका बच्चा है, छोटा सा है अभी। देखो अब अपनी माँ को ढूंढ लिया उसने। इसकी माँ को और भी एग है, पता नहीं कब तक देगी एग। मैं ये सारा सीन ना शॉर्ट करके दूंगा। इधर भी 3 बेबीज हैं, एक तो वाइट है, 2 वाइट है और एक येलो कलर का है। मैं इतने पास बैठा हूँ ना, आप देख सकते हैं, पर ये जूम किया हुआ है। वो देखें, उसे उड़ाने की कोशिश कर रही है माँ, वो फिर से वो गया। ये देखिए, ये बेटी वो और दूसरे के पास पहुंच गया। अब आप भागा। वो नहीं यार, दूसरे नर के पीछे पड़ जाता है। ओ भाई, इस ये बच्चे हैं, ये इस मादी के साथ, ब्लू कलर वाली मादी के साथ लगा हुआ है। इनके घर पे ना इसने अटैक कर दिया है। ये समझ रहा है मेरा घर है, पर ये इसका नहीं, इनका घर। ये जो ग्रीन कलर की मादी है ना, ये इस वाइट वाले नर के साथ लगी हुई है, पर
पिछली बार इनके ना येलो आए थे, येलो ना आया था, शायद नहीं इसके पास बैठा हुआ है। येलो मादी भी थी, येलो नर भी था। हाँ हाँ यही है इसका बच्चा। ये दूसरी दूसरी बार निकल रहा है। इसके पहले भी बहुत सारे एग थे। ओके तो अल्लाह हाफ़िज़ गाइस, मैं यहीं पर एंड कर लूँ।